सांस में खांसी प्रॉब्लम, जल्दी जल्दी सांस लीजिए, जल्दी तेज लंबे लंबा सांस। हालेलुया हालेलुया, और लीजिए पूरा खांसी। हालेलुया, हल्का से खांस के देखिए कितना क्लियर सांस हो गई। कैसा लगा? नहीं खराश तो है, लेकिन कैसा लग रहा अभी आपको? रिलीफ लगा। कितने समय से खांसी हो रही? 10-12 साल। गुटखा तंबाकू ये तुम क्या खाते हो? कुछ नहीं खाते। आंखें बंद करो। आज यीशु के नाम से खांसी खुल रहा है, ये गला और श्वास की तकलीफ इसी समय आउट, क्योंकि आपने अधिकार किया। तुम जो बांधोगे बंधेगा, तुम जो खोलोगे खुलेगा, यीशु के नाम से। आमीन। ये प्रभु की सामर्थ आ रही है। ले लीजिए भाई, आपके शरीर में पूरा प्रभु का सामर्थ, प्रभु का आशीर्वाद, चंगाई देने वाला आशीर्वाद आ रहा है। यीशु के नाम से स्पर्श करें खांसी। धन्यवाद, वो अपने श्वास को और खांसी को दूर किया यीशु के नाम से। आमीन। फिर से देखिए, चेक करिए गले को, खांस के देखिए साफ हुआ गला और बेहतर हुआ? हुआ ना? कितने समय से था ये? 10-12 सालों से। आमीन। 10-12 साल से इसको खांसी की तकलीफ। प्रेज द लॉर्ड। अभी किसने चंगा किया उसका नाम मालूम है? प्रभु यीशु। जोर से बोलिए ना, प्रभु यीशु। बोले यीशु मसीह की। और आज से, आज की रात भी और कल सुबह भी आप पूरा स्वस्थ रहेंगे। इस आशीर्वाद को खुलता, बोले यीशु मसीह की।